भाई सभी गोप्रो लेने आए थे तो यहाँ पे चलते हैं अपन। तो बत्ती भी तैयार की हो ही रखी है। तो अभी जो व्लॉग होने वाला है विदाउट माइक ही है, ये इसका इंटरनल माइक से ही हो रही है, रिकॉर्डिंग जो हो रही है। आई होप कि इतना ज़्यादा नॉइज़ आ नहीं रहा होगा, क्योंकि इससे पहले जब मैं व्लॉग बनाता था तो उस SG Cam 4000 वाले से बनाता था, तो उसमें ना तो ज़्यादा क्वालिटी अच्छी लगी मेरे को, और एक नॉइज़ बहुत भयंकर आता है। और उसकी एक्सेसरीज़ में एक्सटर्नल माइक के लिए भी काफ़ी मशक्क़त करनी पड़ती है, जुगाड़ करना पड़ता है उसमें। तो फाइनली अपने पास GoPro आ चुका है, तो बस अब व्लॉग की बल्ले बल्ले है। काफ़ी टाइम से वेट कर रहा था मैं, जब दम आ जाएगा तो वो आ चुका है। तो अभी जो नेक्स्ट व्लॉग आएंगे वो तो क्या है, एक्सटर्नल माइक लगा के अपन पूरा सेटअप के साथ करेंगे। तो अभी मेरे को टेस्टिंग के लिए इसलिए करना चाहिए कि कैसा क्या विंड नॉइज़ आता है विदाउट अगर माइक यूज़ करते हैं अपन, और बैटरी बैकअप कैसा क्या है। तो एक सेपरेट वीडियो बनाएंगे उसमें, जिसमें SG Cam का और GoPro का अपन कंपेरिजन व्यू डालेंगे। तो चैनल पर बने रहना, और अभी फ़िलहाल के लिए चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना। और कुछ इस तरीके का चमावड़ा लगा हुआ है, इसमें भी रेड लाइट हो रखी है, पहले वाला शॉप की बीच में रेड लाइट लाने के लिए। क्रॉसिंग बहुत ज़्यादा बड़ी है, तो उसी वजह से थोड़ा हॉर्न की नॉइज़ ज़्यादा आ रही है दोनों गाड़ी। ये तैयारी बैठे थे ऑटो वाले बैठा। यार तो क्या बात है, बड़ी से लाइट में लाइट मिल रही है। यार इसका वाइड एंगल GoPro का ना, कि वाइड एंगल अगर मोटो व्लॉग होना तो बस वो GoPro ही है जो कमी फील कर सकता है। काफ़ी में बहुत भयंकर यार कमी फील होती है, तो इसमें कमी फील नहीं होती। वाइड एंगल थ्रू भी आता है। अगर मोटो व्लॉग करने की सोच रहे हो, स्टार्ट करने की सोच रहे हो, तो GoPro वही जरूर ले लेना। GoPro के बिना अधूरा है, अधूरा से भी अधूरा है। बहुत सी चीज़ें ये जो सामने आ रहे हैं तो डानी टावर के नाम से है, जो रेडी है मैंने हमने हॉस्पिटल प्रमुख न्यूज़ छोड़ा है।
नहीं अब किसका हिस्सा चलो। तो पहले की और इस क्वालिटी में आपको फ़र्क तो पता लग ही गया होगा। और बाकी कितना क्या वाइड एंगल कैसे आ रहा है तो वो ज़रूर बताना कमेंट बॉक्स में, क्योंकि मुझे तो RC कैम का पता नहीं लगा और उसमें डिस्टॉर्शन भी ज़्यादा आता है और सही से HDR उसका ज़्यादा ये चीज़ नहीं है। कोई कंपेरिजन तो नहीं है GoPro का, लेकिन एक एक्शन कैमरा आता है तो वजह से थोड़ा जो है कि कंपेरिजन कम जाता है। तो परफेक्ट मोटो व्लॉगिंग के लिए तो GoPro बेस्ट में बेस्ट है। GoPro का जो है कि खुद से ही खुद का कंपटीशन करता है। तो हम रिस्क नहीं उठाएंगे साइड से इतना